हेलो दोस्तों, मेरा नाम है रवि। आप देख रहे हैं दिल्ली एनसीआर का सबसे अच्छा सर्विस सेंटर सूरज कंप्यूटर। आज हमारे पास एक ये आसूस का लैपटॉप आया है जिसका मॉडल है आसूस G531। इसमें प्रॉब्लम यह है कि ये अभी डेड कंडीशन में है, तो अभी हम इसको टेस्ट कर रहे हैं। इसमें डबल फैन वाला होता है, ये इतना बड़ा हीट सिंक होता है। जो गेमिंग लैपटॉप है ये हीट सिंक यहाँ पे होता है। एक फ़ैन आपका ये इसमें यहाँ पे लगा होता है, दूसरा फ़ैन यहाँ पे होता है। इसमें प्रॉब्लम ये आ रही कि ये डेड कंडीशन में। अभी हम इसको टेस्ट कर रहे हैं। टेस्ट करके फिर इसको प्रॉब्लम देखेंगे कि ऐसा क्यों हो रहा है, जो ये ऑन नहीं हो रहा है। तो इसके मैक्सिमम आयो से प्रॉब्लम आती है ऐसा, और होता है कि कुछ सप्लाइयाँ नहीं बनती, इस वजह से ऐसा प्रॉब्लम आता है। अगर आपके भी लैपटॉप में कोई प्रॉब्लम हो तो आप सूरज कंप्यूटर से संपर्क कर सकते हैं। सूरज कंप्यूटर गेमिंग लैपटॉप में भी डील करता है। जैसा कि ये गेमिंग लैपटॉप हमारे पास ये आसूस का है, और एक दूसरा हमारे पास अभी ये सेम टाइप का जिसका मॉडल है आसूस G731।